بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. से तसव्वुर है वो मंजर याद आते हैं जो फिरदौस से तसव्वुर है वो मंजर याद आते हैं मदीने के गली कोचे बराबर याद आते हैं मदीने के गली कोचे बराबर याद आते हैं फिजाओं में अगर कोई परिंदा रक्स करता है फिजाओं में अगर कोई परिंदा रक्स करता है तो आँखों को मदीने के कबूतर याद आते हैं तो आँखों को मदीने के कबूतर याद आते हैं जो लगता है कोई किंकर बदन पर दीन की खातिर जो लगता है कोई किंकर बदन पर दीन की खातिर तो दिल को वादिये ताइफ के पत्थर याद आते हैं तो दिल को वादिये ताइफ के पत्थर याद आते हैं अख़ुवत और ईसारो महाबत जिन का शेवा था अख़ुवत और ईसारो महाबत जिन का शेवा था वो बूबकर उमर उस्मान हैदर याद आते हैं मदीने के गली कोचे बराबर याद आते या सैयदी या रसूल अल्लाह सलात व सलाम अलैक या सैयदी या हबीब अल्लाह आप सा दोनों जहां में नजर आया ही नहीं क्योंकि अल्लाह ने कोई यार बनाया ही नहीं
आप सा दोनों जहां। और आपने जब से नवाजा है या रसूल अल्लाह, आपने जब से नवाजा है या रसूल अल्लाह, फिर मैंने दाम किसी चौखट पे फैलाया ही नहीं। और जब कहा कब सरकार ने ये मेरा है, अरे जब कहा कब सरकार ने ये मेरा है, तो फिर नकीरों ने मुझे हाथ लगाया ही नहीं। और जो भी काबे पलट आए मदीने न गए, अरे फिर यूं समझ लो उन्हें आका ने बुलाया ही नहीं। और आपकी ना शहजादे का सरमाया है, आपकी नात ही शहजादे का सरमाया है। इस निकम मैंने तो कुछ और कमाया ही नहीं। आप المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما مقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا الفداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. سامعین گرامی قدر، ماہ مبارک رمضان جو اپنی برکتوں، اپنی رحمتوں، برکتوں کے نزول کے ساتھ آہستہ آہستہ اپنے اختتام کی طرف جاری و ساری ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر خداوند متعال نے انسانیت کے لیے، انسان کے لیے، بشر کے لیے، بشریت کے لیے اپنے سفرۂ الہی کو بچھا دیا ہے. اس مہینے کے اندر انسان مہمان خداوند کریم ہے، اور یہ سفرۂ الہی کہ جو انسان کے لیے بچھایا گیا ہے، خداوند متعال نے اس سفرۂ الہی کے اوپر، اپنے اس سفرے کے اوپر، اس مہینے کے اندر ہر انسان کو شخصاً شخصاً دعوت دی ہے کہ آئیں اور اس سفرۂ الہی سے میری برکتیں حاصل کریں، میری رحمتیں حاصل کریں. وہ نورانیت جو اس مہینے کے اندر نازل ہوئی اس سفرۂ الہی سے حاصل کریں، وہ معرفت جو اس مہینے کے اندر نازل ہوئی میرے اس سفرۂ الہی میرے اس سفرے سے حاصل کریں. در حقیقت انسان کو خداوند متعال نے مستقیماً دعوت دی ہے کہ وہ اس مہینے کے اندر آئے، جو اس مہینے کو پائے اور اس مہینے کو پانے کے بعد خدا کی برکتوں سے مستفید ہو سکے، خدا کی رحمتوں سے مستفید ہو سکے. یہ مہینہ توبہ کا مہینہ ہے، یہ مہینہ لغزشوں سے دوری کا مہینہ ہے، یہ مہینہ اپنے گناہوں کو پاک کرنے کا مہینہ ہے. خداوند متعال نے انسان کی ہدایت کے لیے، انسان کی نجات کے لیے، انسان کی فلاح کے لیے، انسان کی کامیابی کے لیے تمام وسائل اس مہینے کے اندر مہیا کر دیے. اب یہ انسان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ انسان کس حد تک ان وسائل کو بروئے کار لا کر خدا کی نجات کو حاصل کر سکتا ہے. یہ مہینہ خدا کا مہینہ ہے، خدا نے ہر انسان کو اس مہینے کے اندر دعوت دی ہے کہ وہ انسان آئے اور خدا کی اس مہمانی کا شرف حاصل کر سکے. اس مہمانی کے اندر جو وسیلہ پذیرائی ہے وہ شب قدر کی صورت میں ہے، وہ نزول قرآن کی صورت میں ہے، وہ قرآن کی ہدایت کی صورت میں ہے، وہ قرآن کی نجات کی صورت میں ہے، وہ قرآن کے منشور کی صورت میں ہے، وہ قرآن کے آئین کی صورت میں ہے. اور اس مہینے کے اندر جس چیز سے خداوند متعال نے پذیرائی کی ہے، وہ پذیرائی دعا کی استجابت کی صورت میں ہے. ادعونی استجیب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں. اور اس سفرۂ الہی کے اوپر جو غذا خداوند متعال نے انسان کے لیے مہیا کی ہے، وہ جسمانی غذا نہیں بلکہ روحانی غذا ہے. سب سے پر لطف اور خوش مزہ ترین غذا جو سفرۂ الہی کے اوپر موجود ہے وہ اس مہینے کے اندر قرآن کی تلاوت ہے. بس انسان کو چاہیے کہ اس سفرۂ الہی سے جس حد تک ہو سکتا ہے اپنی روحانی غذا کو حاصل کرے، تاکہ اس دنیا کے اندر بھی وہ کامیاب ہو، نجات یافتہ ہو، اور آخرت میں بھی نجات یافتہ ہو. اس نجات کو حاصل کرنے کے لیے، اس نجات تک پہنچنے کے لیے، اس نجات کے سفر کو طے کرنے کے لیے، اس نجات کے سفر کی معرفت حاصل کرنے کے لیے ہمیں اسباب نجات کی ضرورت ہے، اسباب نجات کو پانے کی ضرورت ہے، اسباب نجات کو اپنے اندر پیدا کر کے اس مقام تک پہنچنے کی ضرورت ہے جس مقام کا وعدہ خداوند متعال نے لقاء اللہ کی صورت میں انسان کے شامل حال کیا ہے. سبب نجات پچھلی گفتگو میں عرض ہوا تھا، ایمان. یعنی ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ نجات کے لیے اس کا ایمان ہونا ضروری ہے. ایمان کی لغوی تعریف کیا تھی؟ ایمان کا اصطلاحی معنی کیا تھا؟ ایمان کی علامات اور نشانیاں کیا تھیں؟ یہ بیان ہو چکا ہے. آج آپ کی سماعتوں کی نظر ایمان کے مرتبے پہ بات ہوگی. اب جب ہمیں معلوم ہو چکا کہ ایمان انسان کے لیے ضروری ہے، ایمان انسان کے لیے ایسے ہی ضروری ہے جیسے انسان کے لیے آکسیجن ضروری ہے. اگر آکسیجن نہیں ہوگی تو انسان کا سانس لینا
मुश्किल हो जाएगा। इसी तरह ईमान इंसान के लिए ज़रूरी है। अगर इंसान के पास ईमान नहीं होगा, इंसान किसी मकाम तक नहीं जा सकता। और इस ईमान के मरातिब हैं, यूँ नहीं तमाम इंसान ईमान के एक दर्जे पे फायज हैं, ना, बल्कि ईमान के दरजात हैं, ईमान के दरजात मुख्तलिफ हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ईमान के एक ख़ास दर्जे पे फ़ाइज हैं। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ईमान के एक ख़ास दर्जे पे फ़ाइज हैं। और जितने भी सहाबा किराम हैं, हर सहाबी ईमान के दर्जात के अंदर यकसा नहीं बल्कि एक ख़ास दर्जे पे फ़ाइज है। हर इंसान ईमान के एक ही दर्जे पे फ़ाइज नहीं बल्कि इंसानों में भी दर्जात के लिहाज, ईमान के दर्जात के लिहाज से तकसीम बंदी है। कौन कौन से मरातिब हैं कि जिनको जानकर हम ये परख सकें, हम ये नतीजा ले सकें कि हम किस मरतबे पे फाइज हैं। ईमान का पहला मरतबा ज़ुबानी ईमान है, जिसके बारे में सूरह निसा के अंदर खुदावंद मुताल ने इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूले, ऐ वो लोगों के जो ईमान लाए हो, ईमान ले आओ। किस पे ईमान ले आओ? खुदा पर, उसके रसूल पर, उस किताब पर, उस किताब पर के जो रसूल के ऊपर नाजिल हुई, और उन किताबों पर के जो इससे पहले नाजिल हुई। वमन यकफुर बिल्लाह, अगर तुमने खुदा का कुफर किया, खुदा से, खुदा का इनकार किया, व मलाइकती और मलाइका का इनकार किया, व कुतुब ही और इन किताबों का इनकार किया, व रसूल ही और रसूलों को जुटलाया, वल यौमिल आखिर और रोज़े हिसाब को जुटलाया, फ़कद ज़ल्ला ज़लालम बईदा, तो जान लो कि तुम बहुत बड़ी गुमराही में जा पड़ोगे। बस इंसान को चाहिए कि ज़ुबानी कलाम, ज़ुबानी ईमान के साथ साथ इंसान कल्बी ईमान भी रखे, इंसान अमली ईमान भी रखे। ईमान का दूसरा मर्तबा तकलीदी ईमान है, यानी इंसान किसी की तकलीद में किसी चीज़ पर ईमान लेके आए। ईमान का तीसरा मर्तबा गैबी ईमान है, यानी वो चीज़ें कि जो गैब से ताल्लुक़ रखती हैं, उस पर ईमान लेके आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, वो लोग के जो ईमान रखते हैं बिल गैब के ऊपर, यानी गैब के ऊपर ईमान रखते हैं। और ईमान का अगला मर्तबा ईमान कामिल है, जिसके बारे में खुदावंद मुताल ने सूरह इन अनफाल के अंदर ये बयान किया कि जिनका ईमान ईमान कामिल हो तो उनकी क्या खसूसियात होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। कौन सा ईमान कामिल है? इन्नमल मुमिनूना, बेशक ईमान वाले वही हैं, अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह, जब उनके सामने खुदा का जिक्र किया जाता है, वाजिलत कुलूबुहुम, तो उनके दिल डर जाते हैं, वाइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु, और जब उनके सामने खुदा की आयात को पढ़ा जाता है, ज़ादत हुम ईमाना, तो उनका ईमान ज़्यादा हो जाता है, उनके ईमान में ज़्यादती आ जाती है, वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और ये फ़कत और फ़कत अपने रब पर भरोसा करते हैं। ये ईमान के मरातिब हैं। अगला सबब जो निजात के लिए ज़रूरी है वो अमले सालेह। कुरान करीम के अंदर सबसे मुहिम चीज़ ईमान के बाद जिस चीज़ को शुमार किया गया है वो अमले सालेह है। वो इंसान का वो अमल है कि जिसकी बुनियाद पर इंसान को जजा या सजा दी जाएगी। इंसानी इंसानियत का असली तरीन सरमाया ईमान के बाद अमले सालेह है। इंसानियत का असली तरीन सरमाया दौलत नहीं, बैंक बैलेंस नहीं, प्रॉपर्टी नहीं, मकान नहीं, गाड़ी नहीं, बल्कि उसका अमल है कि जो इस दुनिया में भी असरअंदाज होता है और आखरत में भी असरअंदाज होगा। हर तरह का अमल, चाहे वो इनफरादी हो या इज्तमाई हो, वो सालेह होना चाहिए। अमल सालेह से मुराद यानी ऐसा अमल कि जो इस काबिल हो कि इंसान को निजात दे सके, ऐसा अमल जो इस काबिल हो कि इंसान को
फलाह तक लेके जाए, ऐसा अमल जो इस काबिल हो जो इंसान को निजात और कामयाबी का जीना तय करवाए। मिसाल के तौर पे एक तालिबे इल्म है, उसका मैथ का पेपर है और मैथ के पेपर के अंदर एक सवाल आ जाता है, 2 जमा 2 कितने होते हैं। अगर इस सवाल के जवाब में वो तालिबे इल्म सूरह कौसर या सूरह फातिहा को लिख के आ जाए, आया उसको कामयाबी मिलेगी, सवाब उसको मिलेगा, लेकिन सवाल ये है कि उसको कामयाबी मिलेगी, वो इम्तिहान में पास हो जाएगा, उसका वो सवाल दुरुस्त होगा या नहीं। तो यकीनन आपके जहन में यही होगा, अमल बहुत अच्छा है लेकिन मौके की मुनासिबत से नहीं है। अमल बेहतरीन है, सवाब का अमल है, लेकिन ये सवाब का अमल इसको इम्तिहान में कामयाब नहीं करवा सकता। क्यों? इसलिए कि ये अमल जिस मकाम पे करना चाहिए था उस मकाम पे ये अमल नहीं हुआ। 2 जमा 2 का जवाब सूरह फातिहा या सूरह कौसर को लिखना नहीं, बल्कि 2 जमा 2 का जवाब 4 है, इसी को अमल साले कहते हैं। आए हम अपनी जिंदगी में देखें कि हमारे आमाल आया अमल साले की तारीफ में आते हैं या नहीं। अगर हम वो अमल जो अंजाम दे रहे हैं उसके मकान और महल के ऊपर अंजाम दे रहे हैं तो वाकई वो अमल साले है, लेकिन अगर वो अमल उसके अपने मकाम और महल से हट के है तो वो अमल साले नहीं। मिसाल के तौर पे अगर फजर का वक्त है तो फजर के वक्त अगर इंसान कुरान की तिलावत करे, बेहतरीन अमल है, लेकिन ये अपने महल के ऊपर नहीं है। अगर जोहर के वक्त, नमाज जोहर के वक्त इंसान कोई नेकी का काम अंजाम दे, इंसान अच्छाई का काम अंजाम दे, लेकिन नमाज को अहमियत ना दे, तो ये अमल बजाते खुद दुरुस्त है, अमल बजाते खुद नेक है, लेकिन अपने महल के ऊपर नहीं है, ये अमल निजात नहीं देगा। बस हमने अपने अमल को उसके महल के ऊपर आकर, उसके मकाम के ऊपर आके अंजाम देना है, ताकि इस दुनिया में भी कामयाब हो सकें और आखिरत में भी कामयाब हो सकें। और जब इंसान आमाले सालेहा अंजाम देना शुरू करते तो उसका नतीजा इन चंद सूरतों में के कुरान पाक के अंदर खुदावंद मुताल ने जो इरशाद फरमाया है जाहिर होना शुरू हो जाता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा तकवा की बुनियाद, तकवा की शक्ल में इंसान की जिंदगी में जाहिर होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा एहसान की शक्ल में इंसान की जिंदगी में शामिल होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा नेक आमाल करने की शक्ल में जाहिर होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा खुदसाजी की सूरत में जाहिर होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा तज़किया नफ्स की सूरत में जाहिर होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसका नतीजा खुदा की राह में जिहाद करने की सूरत में जाहिर होता है। अगर इंसान आमाल सालेहा अंजाम दे तो उसका नतीजा ये होता है कि इंसान गुनाहों से दूर हो जाता है, इंसान लग्जशों से दूर हो जाता है, इंसान बुरे कामों से दूर हो जाता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो वो हवा परस्ती से, वो हवा व हवस से दूर हो जाता है। अगर इंसान आमाल सालेहा अंजाम दे तो वो नफ्स के साथ मुबारजा और बरसरे पैकार हो जाता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो फिर उसके दिल में खौफ खुदा पैदा होता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसके दिल में खुदा की इताअत पैदा होती है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो मुश्किलात के मुकाबले में वो सब्र करता है, इस्तेकामत का मुजाहरा करता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे तो उसकी नीयत में इखलास आ जाता है। अगर इंसान अमल साले अंजाम दे, उसके अकीदे में पुख्तगी और उसका अकीदा
قرآن کے مطابق، اسلام کے مطابق ہو جاتا ہے۔ اگر انسان عمل صالح انجام دے تو اس کی زندگی میں استقامت پیدا ہو جاتی ہے، اگر انسان عمل صالح انجام دے تو اس کے قول و فعل میں سچائی اور صداقت آ جاتی ہے، اگر انسان عمل صالح انجام دے تو پھر وہ نماز کو قائم کرتا ہے، اگر انسان عمل صالح انجام دے تو پھر وہ نماز کی حفاظت بھی کرتا ہے، اگر انسان عمل صالح انجام دے تو اس کے دل میں اولیاء خدا کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، اور اگر انسان عمل صالح انجام دے تو اس کے دل میں خدا کے دشمنوں سے نفرت اور دوری پیدا ہو جاتی ہے۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو عمل صالح، اعمال صالحہ کے بنیاد پر گزاریں، بسر کریں، تاکہ یہ تمام اثرات ہماری زندگی میں بھی ظاہر ہوں، ہم بھی اس آیا کے مصداق بن سکیں، اولائک علی ہدی من ربہم و اولائک ہم المفلحون۔ خداوند متعال سے دعا ہے، خداوند متعال ہمیں نیک اور صالح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ Thank you.